तीन अब बन नेला टाटा सुमो SE 4x4 इंजिन ओका हेड गैसकेट को बदलिया तो बन नेला हेड गैसकेट साब कदा और नवा लगाव लगी बदली लगी तो हेड ते ले रड़ाव कदा और नवा ले लगाव कदा अदा मजते लगा जोड़ा बखा दो मजते बांग बैसाव लेखान कम्प्रेशन हो लीक हुआ अदा हमें नितो ले लगाए कान हेड को मेता और मजते बैसाव जोड़ा चेदा जे आयमा नाट बोल्टू मेना रे बांग बोलोआ आदा मजते एडजस्ट करते लगा जोड़ा और चे बतर हो बनुआ खाली थोड़ा गान सावधान कमी जोड़ा और आस्ते ते बैसाव जोड़ा बखा दो हेड गैसकेट हो स्क्रैच एमानोआ से उनारे लीक हो हुई एमानोआ साइड ते कम्प्रेशन लीक हुई दड़ीगोआ अदा मजते बसा जोड़ा एकदम अड़ी सावधान ते और थोड़ा गान समय जोड़ा ये लगी दो चेदा जितो नाट बोल्टू आया पोजिशन रे तहन जोड़ा और मजते नेल कते बोल्टू को लगा जोड़ा बखा दो असुविधा हुआ और तीन समय नाट बोल्टू पे लगावा इन समय दो मजते नेल कते लगा जोड़ा ओना साइज जिलिंग बखा दो खाटो जगह रे जिलिंग लगा लखा बांग हुआ ओनाते ओकाड़ा जगह रे तहे कना ओना निजेर जगह रे लगा जोड़ा तीन समय पे झीजा उन समय नेल जोड़ा ओकाड़ा नाट दो ओकाड़े तहे कना और ओकाड़े लगा जोड़ा ओना को मजते नेल तारुते लगा जोड़ा और लगाव लारे प्रथम दो एयर फिल्टर को जो को अड़ाई पे इनका इजिली उसरा पे कमी दड़िया और रेंज हो गोड़ा रेंज कना गोड़ा नंबर ना रेंज नाट कना के लगा जोड़ा इटा आम लगा लखाय नाट बहुत गसाव हेड़ा मजते नेल कते गोड़ा फिटुआ पे लगावा असुविधा हुई दड़िया और टाइट हो अड़ी मज टाइट जोड़ा नेल कते नाट भितरी रहो रपुद हुई दड़िया और ये कना हेड रोका कवर ते चितान रे लगा जोड़ा मजते लगा कते बन लगा जोड़ा गैसकेट लगा जोड़ा लगा जोड़ा बखा दो इंजिन ऑयल लीक एमान नोडे खय जो नाट लगा मजते टाइट जोड़ा थोड़ा गान मजते बांग बैसाव ᱧᱚᱜ कानते थोड़ा गान लेट हुई थोड़ा गान वीडियो नेल पूरा लगी कुरुमुटी तबन पे जेमन आपे हम मिद दिन पे लगा दड़ी चे बतर हम बनुआ
खाली साहस ताहन जरूरा साहस ताहन करते के कमी जरूरा हेड झिज लहारे आलोपे हिड़िंग तबुना जे इंजिन दो लॉक जरूरा मिटे एलाइन की लगाव करते इंजिन लॉक करते और ना डीजल पंप हो लॉक पे बका दो टाइमिंग गड़बड़ हुई दरिया मतलब तो लॉक ठीक करते नो दो लगाव जरूरा और बका इंजिन थोड़ा गाना हाथे नाते लेन दो ना टाइमिंग बांग मिलो और टाइमिंग बांग मिलो लेन दो इंजिन हो बांग स्टार्टोगा अतः लहा प्रथम दो लॉक का जरूरा इंजिन लॉक का जरूरा फ्लाईव्हील और पाम लॉक का जरूरा और क्रैंकशैफ्ट हो लॉक जरूरा नोआ कोड़ा पे ñele kan चिता रे ओना दो ना कवर कना कवर लगा करते दो क्रैंकशैफ्ट ना पुली लगा जरूरा और ओना दो पुली लगा करते ना टाइमिंग बेड लगा जरूरा थोड़ा गान असुविधा हुई कना चेदा जे अड़ी एग्जैक्ट लगा जरूर कना नाट बोल्ट थोड़ा गान हाते तेल का बां हुआ नितो पे ñele kan ना दो ओना कवर कना लगा करते पे टाइट लिखा के हुआ और मौज ते टाइट जरूरा बखा दो इंजिन ऑयल लीक ते आस्ते आस्ते